I really hope that you all are doing great, and today we will discuss the topic of the higher education system, governance, quality and the administration. Okay, and in this lesson we will discuss the June 2000 previous year MCQs. इससे पहले हम डिस्कस कर चुके हैं 2010 and 2011 के बताइए कि कौन से कैटेगरी में स्टूडेंट का सबसे ज्यादा एनरोलमेंट हुआ था 2010-11 में. कौन से कैटेगरी का हुआ था? ऑप्शन आया था ओबीसी स्टूडेंट, एससी स्टूडेंट, एसटी स्टूडेंट या वुमेन स्टूडेंट. याद रखना है 2010-11 में जो हायर एनरोलमेंट हुआ था स्टूडेंट्स का वो कौन से स्टूडेंट्स का हुआ था? ओबीसी स्टूडेंट्स का. ओके, द नेक्स्ट क्वेश्चन इज Which one of the following statement is not correct about the UGC? University Grant Commission के according कौन सा statement correct नहीं है? Options are, first is, it was established in 1956 by an act of the parliament. This is correct. जो UGC था वो established कब हुआ था? 1956 में. The next option is, it is tasked with promoting and coordinating the higher education. और जो UGC है वो promote करता है और coordinate करता है किसको? Higher education को. This is also correct. And the option C is, it received the plan and the non-plan fund from the central government. This is also correct. And question kya hai? Which one of the following statement is not correct? So answer kya hai? Answer is D, because A, B, C, tino to correct hai na. So answer kya hai? D. Yeah, this is not correct, because it received fund from the state government in respect of the state universities. This is wrong. Okay, UGC के बारे में क्या क्या चीजें करेक्ट है? ये 1956 में establish हुआ था. ये promote करता है, coordinate करता है इसको higher education को, और receive करता है plan and non-plan fund from the central government. Okay, the next question is, consider the statement which is followed by the two arguments, one and two. Statement given is, should India switch over a two-party system? Statement है कि क्या India को जो two-party system है उसे switch करना चाहिए? Argument is, first argument is, yes, it will lead to the stability of the government. अगर two-party system से India switch करेगा तो क्या होगा? जो government के अंदर है वो क्या आ जाएगी? Stability आ जाएगी. This argument is correct. And the second argument is, बताना है कि हमारे को कौन सा आर्गुमेंट स्ट्रॉन्ग है. ये तो स्ट्रॉन्ग है, हमने देखा कि अगर टू पार्टी सिस्टम एप्लीकेबल होगा तो गवर्नमेंट में स्टेबिलिटी आएगी. नेक्स्ट इज आर्गुमेंट इज नो, इट विल लिमिट द चॉइस ऑफ द वोटर्स. और इससे क्या हो जाएगी? जो वोटर्स है उसकी चॉइसेस भी लिमिटेड हो जाएगी. दिस इज ऑल्सो करेक्ट. देन आंसर इज आर बोथ द आर्गुमेंट आर द स्ट्रॉन्ग. तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा? सी. ठीक है. And the next question is, consider the statement which one of the following by the two arguments. Two arguments are given. And first statement is, should person with criminal background be banned from the contesting the elections? जो पर्सन क्रिमिनल बैकग्राउंड से बिलोंग कर रहे हैं, क्रिमिनल है जो, क्या उनको बैन कर देना चाहिए इलेक्शन लड़ने के लिए? स्टेटमेंट इज दिस. आर्गुमेंट गिवन इज, यस इट विल डिक्रिमिनलाइज द पॉलिटिक्स. इससे क्या होगा कि जो पॉलिटिक्स के अंदर क्रिमिनलिटी है वो क्या होगी? हटेगी इसके अंदर से. तो ये आर्गुमेंट है हमारा करेक्ट है. नेक्स्ट आर्गुमेंट इज नो, इट विल एनकरेज द रूलिंग पार्टी टू फाइल द फ्राइलेस केसेस अगेंस्ट देयर पॉलिटिकल ओपोनेंट्स. एंड सेकेंड ऑप्शन ये बोल रहे हैं कि एनकरेज करेगा रूलिंग पार्टियों के उनके अगेंस्ट जो पॉलिटिकल ओपोनेंट है उनके अगेंस्ट में केस को दर्ज करो. Then this option is not correct. तो ये argument क्या बोलते हैं statement के according? तो option हमारा first correct है. कैसे? कि अगर हमारा जो भी criminal background से जो भी लोग होंगे अगर उनको हम ban कर देते हैं election लड़ने के लिए तो क्या होगा? जो politics के अंदर जो criminality है वो क्या हो जाएगी? खत्म हो जाएगी. Then argument one is correct. The next question is, which of the following statement are correct about the judge of a Supreme Court of India?
बताओ कि कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के जज के बारे में. ठीक है, द फर्स्ट ऑप्शन इज ए जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट इज अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट ऑफ द इंडिया. ये तो बात ठीक है कि जो जज होता है सुप्रीम कोर्ट का वो किसके अकॉर्डिंग, कौन अपॉइंट करता है उसको, प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है. ठीक है, द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, नेक्स्ट ऑप्शन इज ही होल्ड ऑफिस ड्यूरिंग द प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट, दिस इज रॉन्ग. एंड ही कैन बी सस्पेंडिंग एंड पेंडिंग एन इंक्वायरी, दिस इज ऑल्सो रॉन्ग. एंड ही कैन बी रिमूव्ड for proven misbehavior or the incapacity, this is correct. अगर वो कोई misbehave करेगा या कुछ अपनी capacity के according कुछ नहीं करेगा तो उसको हम क्या करेंगे, उसको हटा भी सकते हैं, this is also correct. तो option हमारा क्या आ गया, first और fourth है जो हमारा वो correct है. जो judge होता है supreme court of india के बारे में उसके बारे में वो क्या क्या बताना चाहिए, एक तो ये उसको president appoint करता है उसको. ठीक है, अगर वो कोई भी misbehave कर रहा है तो उसको हम हटा, उसको हटाया जा सकता है, ये भी करेक्ट है इसके लिए. तो ऑप्शन क्या आ गया, फर्स्ट एंड फोर्थ. एंड द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, इन द वॉरंट ऑफ द प्रेसिडेंस द स्पीकर ऑफ द लोकसभा कम नेक्स्ट ओनली टू. अब पता होना चाहिए कि प्रेसिडेंस का मतलब क्या होता है, कि इसका मतलब है कि सबसे पहले किसकी पावर है, उसके बाद किसकी पावर है, ये बताना है हमारे को. अब इसमें क्वेश्चन में पूछे कि स्पीकर ऑफ द लोकसभा कम नेक्स्ट ओनली टू, जो लोक स्पीकर है लोकसभा के बाद किसकी पावर आती है, स्पीकर ऑफ लोकसभा की पावर, उनकी पावर किसके बाद आती है स्पीकर ऑफ लोकसभा की. ऑप्शंस आर प्रेसिडेंट के बाद, वाइस प्रेसिडेंट के बाद, प्राइम मिनिस्टर के बाद या कैबिनेट मिनिस्टर के बाद. किसके बाद आती है, प्राइम मिनिस्टर के बाद. इसको एक बार हम समझ लेते हैं. ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस क्या रहता है, फर्स्ट नंबर पे जो पावर होती है वो सबसे पहले होती है प्रेसिडेंट की. प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हमारे कौन है, रामनाथ कोविंद. ओके, उसके बाद क्या आएगा, फर्स्ट नंबर पे प्रेसिडेंट, सेकंड पे वाइस प्रेसिडेंट, एंड थर्ड पे प्राइम मिनिस्टर, फोर्थ पे गवर्नर ऑफ द स्टेट, फिफ्थ पे फॉर्मर प्रेसिडेंट, एंड आफ्टर दैट फिफ्थ ए पे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, एंड सिक्स्थ पे चीफ जस्टिस कौन है, दीपक मिश्रा. आफ्टर दैट स्पीकर ऑफ द लोकसभा. ये आपको थोड़ा सा ये याद रखने की जरूरत है कि ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस के अंदर कौन कौन इंक्लूड होता है. ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस की वैसे तो लिस्ट बहुत लंबी है, तो हमने अभी स्पीकर ऑफ लोकसभा तक ही यहाँ पे मैंने आपको बताया है कि जैसे फर्स्ट जो शुरू के पांच ही बताए हैं. ठीक है, कौन कौन से, फर्स्ट पे प्रेसिडेंट, सेकंड पे वाइस प्रेसिडेंट, थर्ड पे प्राइम मिनिस्टर, फोर्थ पे गवर्नर ऑफ स्टेट, फिफ्थ पे फॉर्मर प्रेसिडेंट, आफ्टर दैट डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, एंड नेक्स्ट इज द चीफ जस्टिस और स्पीकर ऑफ द लोकसभा. ओके, लेट अस रिवाइज द कंप्लीट लेसन. जो जो हमने आज डिस्कस किया है, हमने आज डिस्कस किए जून 2013 के क्वेश्चंस को डिस्कस किया है जो कि हायर एजुकेशन के ऊपर बेस्ड थे. फर्स्ट क्वेश्चन हमने देखा था कि किस कैटेगरी के अंदर जो स्टूडेंट्स का एनरोलमेंट सबसे ज्यादा हुआ था 2010-11 में, जो सीट्स रिजर्व थी, कौन से स्टूडेंट्स थे वो, ओबीसी स्टूडेंट्स का. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन था कि यूजीसी के बारे में बताइए कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है. जो फर्स्ट स्टेटमेंट थी कि जो ये इस्टेब्लिश होता है किसके अंडर होता है, 1956 में, और सेकंड था ये प्रमोट करता है और कोऑर्डिनेट करता है यूजीसी हायर एजुकेशन को, दिस इज ऑल्सो करेक्ट, और रिसीव करता है प्लान और नॉन प्लान फंड फ्रॉम द सेंट्रल गवर्नमेंट, दिस इज ऑल्सो करेक्ट. ये तीनों स्टेटमेंट करेक्ट थी और डी स्टेटमेंट है वो करेक्ट नहीं थी. ये हमारा क्वेश्चन का आंसर है. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, कंसिडर द स्टेटमेंट विच इज ऑफ द फॉलोइंग बाय द टू आर्ग्यूमेंट. एक हमारे को स्टेटमेंट गिवन है, आफ्टर दैट आर्ग्यूमेंट गिवन है. स्टेटमेंट है कि क्या इंडिया को स्विच करना चाहिए ओवर ए टू पार्टी सिस्टम से, बताओ. तो आर्ग्यूमेंट था यस इट विल लीड टू ए स्टेबिलिटी ऑफ द गवर्नमेंट, ये स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट है, इससे क्या होगा कि गवर्नमेंट के अंदर स्टेबिलिटी होगी. एंड नो इट विल लिमिट द चॉइस ऑफ द वोटर, अगर नहीं नो इससे क्या होगा कि जो वोटर की चॉइस है वो क्या हो जाएगी, लिमिटेड हो जाएगी. तो दोनों के दोनों आर्ग्यूमेंट इसके अंदर क्या है, स्ट्रॉन्ग है. तो आंसर हमारा क्या हो गया, सी. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि टू स्टेटमेंट्स गिवन है, स्टेटमेंट और आर्ग्यूमेंट हमें गिवन है और इसमें से हमारे को चूज करना है कि बताइए कौन सा आर्ग्यूमेंट स्ट्रॉन्ग है. स्टेटमेंट है कि क्या पर्सन को एक जो क्रिमिनल बैकग्राउंड से होता है उसको हमारे को बैन कर देना चाहिए कि वो इलेक्शन ना लड़ सके. तो आर्ग्यूमेंट क्या है कि यस इट विल डिक्रिमिनलाइज द पॉलिटिक्स, हाँ उसको हमारे को बैन करना चाहिए. इससे क्या होगा कि जो पॉलिटिक्स के अंदर क्या होगा, जो डिक्रिमिनलाइज मीन्स जो पॉलिटिक्स में से क्रिमिनलिटी हटेगी. द नेक्स्ट इज द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का जो जज है उसके बारे में क्या चीज करेक्ट है. जो जज होता है सुप्रीम कोर्ट का वो अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के थ्रू, ये तो करेक्ट है. ठीक है,
और जो जज होता है सुप्रीम कोर्ट का, उसको हम रिमूव कर सकते हैं अगर उसका हमारे को पाया जाता है कि वो मिसबिहेवियर या इनकैपेसिटी भी पाई जाए, इनकैपेसिटी या मिसबिहेवियर प्रूव होता है तो उसको हम रिमूव कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बताओ कि स्पीकर ऑफ लोकसभा के बाद किस पावर के बाद स्पीकर ऑफ लोकसभा की पावर आती है, तो आंसर क्या आएगा, प्राइम मिनिस्टर। इससे पहले हमने इसका ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस डिस्कस कर लिया था, फर्स्ट नंबर पे प्रेसिडेंट, सेकंड पे वाइस प्रेसिडेंट, थर्ड पे प्राइम मिनिस्टर, आफ्टर दैट गवर्नर ऑफ स्टेट, फिर फॉर्मर प्रेसिडेंट, आफ्टर दैट डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, देन चीफ जस्टिस एंड देन द स्पीकर ऑफ द लोकसभा। ओके, एंड दिस इज ऑल अबाउट द जून 2013 क्वेश्चंस, एंड नेक्स्ट लेसन में हम हमारे बाकी के लेसन को डिस्कस करेंगे, बाकी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। थैंक यू।